मुझे पसंद नहीं आया। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आप सभी को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल एंड नमस्ते, गुड मॉर्निंग सबको। मैंने अभी तक ये मुंह भी नहीं धोया है और देखिए इतनी ज़्यादा गर्मी है कि मुझे पसीना आ रहा है, क्योंकि 3-4 दिन हो गया है बारिश बिल्कुल नहीं हो रही है और गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो और कल सुबह मेरा फ्रिज जो है वो मुझे लगा मैंने डिफ्रीज कर दिया, लेकिन ठंडा ही नहीं हो रहा है। मैंने शाम तक वेट किया बट ठंडा ही नहीं हो रहा है। तो फिर कल चेक किया तो उसका कंप्रेसर उड़ गया और फिर मेरे को नया फ्रिज लेना ही था, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से वेट कर रही थी कि एक नया फ्रिज लेना है। तो मेरे अकेले के लिए मुझे ज़्यादा बड़ा फ्रिज नहीं लेना है, छोटा ही काफ़ी है, क्योंकि मैं ट्रैवल करती रहती हूँ, घर में ज़्यादा रहती नहीं हूँ, तो छोटा इज़ फाइन और शिफ्टिंग में भी बेस्ट रहता है। तो आज मैं चली फ्रिज लेने के लिए, तो चलो चलते हैं। और हमारे जैकी दादा सो रहे हैं, सो नहीं रहे हैं, उठी करके रहे, लेकिन रेस्ट कर रहे हैं। जैकी की कुछ दिनों से तबीयत सही नहीं है, वो वॉमिटिंग वगैरह कर रहा है, तो मैंने ब्लॉग नहीं बनाया बिकॉज ऑफ के उस केस में मेरा आधा टाइम चले जा रहा था और हॉस्पिटल में अलाउ नहीं है, तो इसलिए मैंने वो ब्लॉग बनाया नहीं। और अभी फ़िलहाल जैकी थोड़ा ठीक है लेकिन वीक है। ये जो है ना ये हमें जैकी के लिए बिछाना पड़ता है, क्योंकि अभी जैकी की कंडीशन ऐसी है कि वो कहीं पे भी वॉमिटिंग कर दे रहा है, कहीं पे भी सुसु कर दे रहा है, तो इस वजह से तो अभी हमें ये बिछाना पड़ता है। और डिस्पोज़ल है, अच्छे हैं, 2-3 दिन के बाद आप उठा लो, या फिर आपको क्लीन ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उठा के आप डस्टबिन में फेंक दो। तो मेरा बच्चू छोई गुड रानी छोटे गुड मॉर्निंग करो, गुड मॉर्निंग सबको, गुड मॉर्निंग। था सब खराब हो गया है, तो अभी मैं सब क्लीन कर रही हूँ फ्रिज को। और देखिए सब कुछ सामान सारा ख़राब हो गया है, मुझे इतना गुस्सा आ रहा है ना अभी। अच्छा और ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन दही है, मसाले है, वो सब चीज़ें थी एटलीस्ट, तो अभी सब। तो मैं अभी थोड़ा सा सब कुछ क्लीन कर रही हूँ और फिर रेडी होके निकलूँगी, क्योंकि 11 या 12 बजे कुछ शोरूम खुलते हैं, तो फिर जाती हूँ मैं। अभी पहले सारा सामान क्लीन कर दूँ। मैं देख रही हूँ फ्रिज, बट लेट्स सी कौन सा होता है। तो क्रोमा में मुझे पसंद नहीं आया, तो मैं अभी जा रही हूँ विजय सेल्स, और विजय सेल्स में जाके चेक करूँगी, क्योंकि यहाँ पे उतने ऑप्शंस नहीं है छोटे साइज़ में। तो मैं आई हूँ विजय सेल्स में, सो लेट्स सी यहाँ देखते हैं यहाँ मिलता है कि नहीं। विजय सेल्स फ्रिज तो 24-25 से नीचे नहीं आता है। तो फ्रिज ले लिया है, फ्रिज आएगा 2 दिन बाद। तो फाइनली फ्रिज ले लिया। अब फ्रिज आने के बाद मैं दूसरा ब्लॉग बताऊंगी। और बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू सो मच। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारा प्यार दीजिए।